Hi and welcome to Savera. This is Tinkle before you. BJP leader and candidate from Meerut Lok Sabha, Arun Govil and his Ramayana co-star Deepika Topiwala held a massive roadshow in Uttar Pradesh, Meerut on Tuesday as part of BJP's ongoing election campaign for the upcoming Lok Sabha polls. Govil had essayed the role of Lord Ram in popular television series. Addressing the crowd, the Ramayana actress urged the people to vote for Arun Govil. During the rally, she stated that Lord Ram has come to serve the country and we are supporting him. I urge the people to vote for Arun Govil and make him win by majority, she said during the election campaign. In a post on social media X, Arun Govil said voting has begun in the country. Along with it, the discussion has also begun as to what will happen with the one vote. History is witness that just with one vote, a very big changes have either happened or have been prevented from happening. It has happened many times that a candidate could win by just one vote, but mother tongue of America became English, monarchy ended in France, and these big changes happened by just one vote. Hence, the day of voting is not a holiday but a day for nation building, the post further read, shared by candidate Arun Govil. Meerut, which is one of the 80 Lok Sabha constituencies in Uttar Pradesh, is set to go on polls during the second phase of Lok Sabha elections on April 16. The Meerut Lok Sabha seat is likely to see triangular contest among the BJP and the Opposition India Bloc and the Bahujan Samaj Party. The BJP is relying on Arun Govil's popularity, as the actor who portrayed Ram is the immensely popular Ramayana series, as well as his status as local resident, for their campaign strategy. In 2019 general elections, Rajendra Agarwal of Bharatiya Janata Party secured victory with 5,86,184 votes, surpassing Haji Muhammad Yaqub of Bahujan Samaj Party. Similarly, in 2014 elections, Rajendra Agarwal secured victory with 5,32,981 votes, defeating BSP candidate Muhammad Shahid Aklak. Campaigning बहुत अच्छी चल रही है, जन संपर्क हो रहा है और बहुत प्रेम, बहुत आदर मिल रहा है और चुनाव के प्रति लोगों में बहुत उत्साह है। उनका नजरिया बदला नहीं है, बल्कि और उनके जो मेरे प्रति जो भाव है वो और ज्यादा बढ़ गया है। मतलब आप समझिए कि जितना ये इवेंट्स में भी हम जाते रहे हैं, तो जो सम्मान, जो आदर, जो मिलता है, प्यार मिलता है, उससे कहीं ज़्यादा अब मिल रहा है इस समय। सर, कहीं आप इसको एक मुश्किल चुनौती देखते हैं, क्योंकि पहले कई उम्मीदवार होते थे तो उनका ही वोट थोड़ा बहुत मिल ही जाता था, फिर भी जीत होती थी। अब सिर्फ सामने इंडिया गठबंधन है, एक तरफ आप हैं, तो वोट कटने की संभावना कम है, जातीय समीकरण भी कहीं आएगा? नहीं, होते हैं, सारी चीज़ें हैं अपनी जगह पर, लेकिन इसमें कोई वो नहीं है कि जीत भारतीय जनता पार्टी की होगी इस सीट पर, डेफिनेटली होगी, मुझे इसमें कोई शक नहीं है बिल्कुल। लेकिन जिस तरीके के जातीय समीकरण यहाँ पे हैं, हाँ, मैंने बताया आपको, होते हैं जातीय समीकरण, ऐसा नहीं है कि नहीं होते हैं, लेकिन जो दूसरे समीकरण हैं, जो एक कैंडिडेचर होता है किसी चीज़ का, फिर दूसरे इस सब के पीछे जो है वो श्री नरेंद्र मोदी हैं, आज उनका जो ब्रांड वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा है, बिकॉज विच ही हैज़ प्रूव्ड अगेन एंड अगेन। तो वो, और ये चुनाव बेसिकली उनके लिए ही, विकसित भारत के लिए हो रहा है। अब जाति समीकरण होने के बाद भी अगर कोई विकसित भारत के बारे में न सोचे, तो मुझे नहीं लगता कि जनता उसको उस तरह से देख पाएगी। जनता को भी पता होता है कि कौन देश के बारे में बात कर रहा है, कौन नहीं कर रहा है, है ना। तो वो एक फैक्टर है, और भारतीय जनता पार्टी का अपना ट्रैक रिकॉर्ड इतना अच्छा है, अकेली ऐसा दल है जो राष्ट्रवाद की बात करता है, और फिर तीसरा मैं कैंडिडेट, तो मेरी जो छवि है वो ठीक है कि वो राम जी से जुड़ी है, लेकिन फिर भी मेरी छवि जो बहुत बहुत क्लीन है, बिल्कुल एक ऐसा इंसान जो ईमानदार है, एक ऐसा इंसान जो सच बोलता है, तो ये सारी चीज़ें, सारे फैक्टर्स हैं, तो इसलिए मुझे कोई भी इसमें वो नहीं है, डाउट नहीं है कि जीत जो है वो हमारी होगी।
कोई डाउट नहीं है। जब आप लोगों से पिछले जो है लगभग एक दशक से तो बीजेपी यहाँ पे है ही, उन्होंने बहुत काम भी किया होगा, आप उनको बताते होंगे, तो कहाँ कमी रहेगी या क्या और आप उनको आगे बताते हैं कि आगे नहीं, आप कमी की बात नहीं होती है कभी भी, क्योंकि विकास की कोई लिमिट नहीं होती कभी भी। आप कितना भी विकास करते चले जाइए, कुछ चीज़ें होती हैं जो धीरे चल रही होती हैं, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो ध्यान में नहीं आती, लोग जनता की तरफ से भी शायद उन बातों की डिमांड नहीं आती। तो विकास एक ऐसा शब्द है जो चारों तरफ, जब हर दिशा में हर चीज़ में विकास होता है तब उसे पूर्ण विकास माना जाता है। तो और वो एक प्रक्रिया है, वो इट विल कीप हैपनिंग। पहले बहुत डेवलपमेंट हुआ है मेरठ में पिछले 15 सालों में, ऐसा नहीं कि नहीं हुआ, बहुत डेवलपमेंट हुआ है और आगे भी होता रहेगा। सर कैसे देखेंगे, विपक्ष हमेशा आरोप लगाता है कि जो मोदी सरकार है वो सिर्फ झूठे वादे करती है, वादे पूरे नहीं करती है। आप मोदी गारंटी लेकर आए, मोदी सरकार ने देखिए महिलाओं के लिए क्या क्या किया है, महिलाओं के सम्मान की सुरक्षा की, करोड़ों महिलाओं को गैस दिला दी, करोड़ों गरीबों को घर दिला दिए, करोड़ों मील का हाईवे बन गया इस देश में, मेडिकल इंश्योरेंस मिल गया गरीबों को, और मतलब कौन सा वादा पूरा नहीं किया है। मोदी जी की तो खास बात यह है कि उन्होंने जो कहा वो वादा पूरा कर दिया है, यही उनकी ब्रांड वैल्यू है, यही मोदी की गारंटी है। तो विपक्ष का ये कहना मुझे बिल्कुल गलत है। एक आखिरी सवाल सर, जब हम पहले देखते थे 2014 में जब बीजेपी जीती थी तो करीब 2 लाख कुछ वोटों से जीती थी, पिछली बार जब बीजेपी जीती तो महज कुछ हजार वोटों से जीती, तो ये अंतर कम होना कहीं मुश्किल आता है आपके लिए, कहीं आपके लिए चैलेंज क्रिएट करता है? नहीं, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। इस बार जो है वो अंतर मतलब काफ़ी मार्जिन से विन होगा ये सीट, आई एम वेरी श्योर अबाउट इट। और कितनी सीटें देख रहे हैं पूरे देश में एनडीए की या बीजेपी की? नहीं, 400 पार मोदी जी ने कहा है और पूरा सब पूरा देश इस बात को मान रहा है कि यस 400 पार होगा। भगवान राम देश की सेवा के लिए आए हैं और हम इसीलिए उनका साथ दे रहे हैं, और मैं ये मानती हूँ और समझती हूँ और विनती करती हूँ मेरठ के सभी लोगों को कि आप सभी अरुण जी को वोट दीजिए और बहुमती से जिताइए, जीतेंगे वो जरूर लेकिन बहुमती से जिताइए। बहुत अच्छा लग रहा है मेरठ आकर, बहुत प्यार मिल रहा है, बहुत सम्मान मिल रहा है, और यही प्यार और सम्मान मैं चाहता हूँ कि हमेशा मिलता रहे, और खास कर 26 तारीख को जिस दिन इलेक्शन है उस दिन ये दिखा दें कि जो मेरठ की जनता है उनके अपने भाई, अपने बच्चे, अपने बेटे जो। Well, that's all for now. For more major updates related to the Lok Sabha elections and news in general, stay tuned to the Savera.